नमस्कार दोस्तों, मैं यूट्यूब चैनल इट्स फार्मेसी में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे गल्फाड्रिल कफ सिरप के बारे में। गल्फाड्रिल कफ सिरप का कॉम्बिनेशन क्या होता है, इसका एमआरपी क्या है, इसका डोज क्या है, इसका कौन सी कंपनी बनाती है, आज सब इसी वीडियो में बात करेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करें। सबसे पहले गल्फाड्रिल सिरप के बारे में बात करेंगे तो इसका कॉम्बिनेशन जानते हैं तो डाइफेनामाइन हाइड्रोक्लोराइड एनिमो क्लोराइड सोडियम काइट्रेट सिरप है। जो इसका कॉन्स्टिट्यूशन के बात करेंगे तो इसमें हाइड्रोक्लोराइड आईपी जो है 14.8 mg है, एमोनो क्लोराइड आईपी मैंने 138 mg है, सोडियम काइट्रेट जो 57.3 mg है। इसका यूज के बात करेंगे तो इसके यूज जैसे कि गले में खराश होना, सूखी खांसी होना, या खांसी की वजह से आँख से पानी आना, या खांसी की वजह से नाक में पानी आना, या गीला खांसी होना, या गले में खराश हो, तो तब हम इसको गल्फाड्रिल को हम यूज कर सकते हैं। और इसका एमआरपी के बात करेंगे तो इसका एमआरपी है जो 144.90 है। जो इसका एक्सपायरी डेट है 8/25 है, और मैन्युफैक्चर डेट जो 9/23 है। इसका बैच नंबर है, आपको एमआरपी के पास सब मिल जाएगा। जो 150 ml को आता है 144 रुपये का, और ये किसी भी मेडिकल शॉप पर आसानी से मिल जाएगा। और इसका डोजेस के बात करेंगे तो डोजेस लिखा है 2 वर्ष से 5 वर्ष बच्चा को 1/2 ml यानी 2.5 ml देना है सुबह शाम, और 6 वर्ष से 12 वर्ष को 5 ml सुबह शाम देना है, और 12 वर्ष से ओवर है तो 10 ml सुबह शाम देना है। और किसी भी ऐसा भी क्वेश्चन रहता है तो हमारे कमेंट बॉक्स में करें। हमारे वीडियो